नमस्कार दर्शक बंधु सत्यम ओडिशा आपको स्वागत। आसतु जाना आज किसी गुरुत्वपूर्ण खबर। भुवनेश्वर घर हस्पिटाल भर्ती हेले विरोधी दल नेता नवीन पट्टनायक पुणी थे असुस्थ होबार सूचना मिली। भुवनेश्वर स्थित एक घर डाक्तखाना भर्ती कर नवीन पट्टनायक चिकित्सा डाक्तर आलोक पाणिग्राही कर डिहाइड्रेशन होइथिबार सूचना मिली। बर्तमान स्वास्थ्य अवस्था स्थिर अच्छी। भुवनेश्वर सम अल्टिमेट मेडिकेयर पक्षर कहुई नवीन पट्टनायक को आज संध्या 5:15 डिहाइड्रेशन हेतु भर्ती कर स्वास्थ्य अवस्था स्थिर अच्छी। तेज नवीन पट्टनायक असुस्थ होगा खबर जनापड़ा पर धीरे धीरे हस्पिटाल आड़ को दलीय नेता मानकर आगमन होइछि। भिड़ आशंका करी कमिशनरेट पुलिस सतर्क करिछि। सुरक्षा को दृष्टि रखी एक प्लाटून पुलिस फोर्स मुतयन कर नवीन पट्टनायक भुवनेश्वर स्थित एक घर डाक्तखाना भर्ती कर नवीन पट्टनायक चिकित्सा डाक्तर आलोक पाणिग्राही कर डिहाइड्रेशन होइथिबार सूचना मिली। बर्तमान स्वास्थ्य अवस्था स्थिर अच्छी। सूचना योग्य विरोधी दल नेता तथा विजु जनता दलर सभापति नवीन पट्टनायक गत जुलाई मासरे मुंबई धीरूभाई अंबानी हस्पिटाल रे सर्वाइकल आर्थराइटिस एक अस्त्रोपचार कराଯାଇଥିଲା। अस्त्रोपचार व्यक्तिगत डाक्तर रमाकांत पंडा तत्वावधान कराଯାଇଥିଲା। अस्त्रोपचार पर से 2 ରୁ 3 दिन रही 5 ରୁ 7 दिन मध्य डिस्चार्ज कराଯାଇଥିଲା। ऑपरेशन पर नवीन पट्टनायक सक्रिय एवं सचेतन थे। मुंबई चिकित्सा समय नवीन भाई पट्टनायक और भाउज उपस्थित थे। डाक्तखाना भर्ती होगा पूर्व सामाजिक गणमाध्यम एक्स रे ट्वीट कर नवीन पट्टनायक कहते सर्वाइकल आर्थराइटिस समस्या ने मोर चिकित्सा हेब। कोकिलाबेन धीरूभाई अंबानी हस्पिटाल रे यही चिकित्सा हेब। मोर व्यक्तिगत डाक्तर रमाकांत पंडाकर तत्वावधान यही चिकित्सा हेब। एथिपाई प्रभु जगन्नाथ आशीर्वाद मागुछि। ओडिया भाई भौणी शुभकामना चाहूँगी। विजु जनता दलर सुप्रीमो कहते मु खूब शीघ्र सुस्थ हो फेरी आसबि। ओडिशार समस्त सेवा जारी रखा अपेक्षा करिछि। आज खबर ये जब भिडियो भल लगे भिडियो लाइक दिंतु। चैनल को नए सब्सक्राइब कर रखी था गुरुत्वपूर्ण खबर पाइबा। ब्यूरो रिपोर्ट सत्यम ओडिशा।